तो आ जाते हैं हम फिर से अपने एक और नए काम पे। तो आज हमें टैंकियों में 4 टैंकियों में कनेक्शन देना था, जो काफ़ी बड़ा काम था आज। तो हमारा आज पूरा दिन यही लग जाता है, क्योंकि हम इसमें पहले आउटलेट देते हैं, क्योंकि आधा दिन तो आउटलेट देते देते ही लग गया था हमें। फिर उसके बाद इनलेट की तैयारी थी, और जो आउटलेट दिया हमने ये ओपन पाइप गई थी लेंटर के ऊपर से। और उसके बाद हम इनलेट भी दे देते हैं इन चारों टैंकियों में। इनलेट कुछ इस प्रकार से दे दिया हमने चारों टैंकियों में। ये चारों टैंकी में इनलेट दे देते हैं हम। उसके बाद आप देख सकते हैं मौसम भी बहुत भयंकर हो चुका था, शाम के 4 बज चुके थे। और फिर उसके बाद जो ओपन पाइपें थी उसकी हम फिलिंग करते हैं, मतलब इसमें हम मसाला डाल देते हैं ताकि वो चलते फिरते टूटे ना, और इसकी हम फिनिशिंग अच्छे से करते हैं।